हमको हेल्प करो। हमको हेल्प करो। हमारा घर जल गया, हमको हेल्प करो। मैं बर्बाद हो गया हूँ। कोई है इधर, हमको हेल्प करो। हमारा घर जल गया। मैं हौसी, अब हम क्या करूं, मैं बर्बाद हो गया हूँ। आहा। अरे किसका कॉल आया? हेलो। हाँ मालिक, मैं बर्बाद हो गया हूँ। हमारा घर जल गया। घर बनाने के लिए जल्दी सामान लेकर आओ। ओके ओके ओके।
वाओ